हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज का टॉपिक है कफ। कफ की डिफिनेशन देखेंगे और कफ को कैसे ट्रीट करें और कफ की क्या क्या मेडिसिन होती है और कफ कितने प्रकार की होती है। इट्स अ कॉमन डिसीज़। सो गाइस, मेरी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा। माई पर्पज़ इज़ ओनली टू गिव इंफॉर्मेशन। कॉन्टैक्ट अ डॉक्टर फॉर एडवाइस। अगर गाइस आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और लास्ट तक बने रहिए। चलो गाइस, आज का टॉपिक कवर करते हैं। नाउ बेसिक डिफिनेशन ऑफ कफ: to send air out of your throat and mouth with a sudden loud noise, especially when you have a cold, have something in your throat, etc. Now we will cover different types of cough syrup according to cough syrup side effects, how to differentiate cough. कफ क्या होता है? गले, मुंह आदि से अचानक ज़ोर की आवाज़ के साथ हवा बाहर निकलना। जब हम खांसते हैं तो हवा बाहर निकलती है, उसी को हम कफ कहते हैं। कफ में दो चीज़ें होती हैं, अब हम देखते हैं वो दो चीज़ें क्या हैं। So guys, there are many types of cough, such as what you know very well about common two types. First one is dry cough and second one is wet cough. ड्राई कफ और वेट कफ के बारे में तो आजकल सभी जानते हैं, बट इसमें और भी कुछ और न्यू टाइप हैं, लाइक वूपिंग कफ, बार्किंग कफ, फेलगम कफ। जैसे गाइस आपको पता ही होगा कि ड्राई कफ कैसे होती है और वेट कफ कैसे होती है। आज हम इन दोनों को डिफ़ाइन भी करेंगे, इसका ट्रीटमेंट और इसके साइड इफ़ेक्ट और इसकी डोज अगले पेज पर बताते हैं। लेट्स सी। ड्राई कफ: when there is little or no mucus in the throat and non-stop coughing. ड्राई कफ बेसिकली क्या होती है? हमें खांसते हुए ना ही कोई थूक या कोई बलगम हमारे थ्रोट से बाहर नहीं आता है, उसी को हम ड्राई कफ कहते हैं। इसमें एंटीट्यूसिव एजेंट और कफ सप्रेशन मेडिसिन जो हम ले सकते हैं, डेक्स्ट्रोमेथासोन एंड कफरिल डी। कफरिल डी एक सिरप होती है जो मार्केट में अवेलेबल होती है। कैफरल डी का मीन्स होता है डेक्स्ट्रो के नाम से मार्केट में अवेलेबल होती है और इसको हम 2 times a day आफ्टर मील ले सकते हैं। डोज 5 ml 10 ml ले सकते हैं फॉर एडल्ट। और बेसिकली जो हमारा डॉक्टर होता है पेशेंट्स की सिचुएशन देख करके उसकी डोज रिक्वायर करता है। गो अहेड, लेट्स सी। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। साइड इफ़ेक्ट लाइक एब्डोमिनल अपसेट, स्लीपिंगनेस। एब्डोमिनल अपसेट मतलब पेट का दर्द होना या पेट का गुमसुम रहना। स्लीपिंगनेस मतलब हमको इसको दवा खाने के बाद या सिरप लेने के बाद ज़्यादा नींद आती है। और ये ज़रूरी नहीं कि 2 times a day आफ्टर मील ली जाए। जैसे आपका डॉक्टर आपको कंसल्ट करे उसी के हिसाब से उसके मेथड को फॉलो करें और अपना ट्रीटमेंट कंटिन्यूअस रखें फॉर ड्राई कफ। वेट कफ डिफिनेशन: when there is a lot of mucus, phlegm often caused due to flu or chest infection. मतलब हम खांसते टाइम, वेट कफ के टाइम पर जब खांसते हैं तो बलगम बहुत सारा आता है और स्नीज भी होती है और चेस्ट पेन या चेस्ट इन्फेक्शन होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। और इसमें हम मेडिसिन, म्यूकोलाइटिक एजेंट, एक्सपेक्टोरेंट्स एंड ब्रोंकोडाइलेटर्स, कभी कभी हम कफ सप्रेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें सिरप, बेनाड्राइल, कॉम्फैक एंड ग्रीनलैक्टस। और ये बेनाड्राइल, कॉम्फैक, ग्रीनलैक्टस ये मार्केट में बहुत सारी अवेलेबल है और इसकी डोज 5 ml to 10 ml फॉर एडल्ट। और इसको हम 2 times a day आफ्टर मील। इट्स नॉट मैंडेटरी फॉर बी टेक अ सिरप या मेडिसिन 2 times a day। वेट कफ क्या होती है? इसमें सिरप मेडिसिन जो होती है बेनाड्राइल, कॉम्फैक एंड ग्रीनलैक्टस। डोजेज 5 ml to 10 ml फॉर एडल्ट्स। ये ज़रूरी नहीं कि हम दिन में 2 ही बार लें, जैसा आपका डॉक्टर आपको कंसल्ट करे उसके हिसाब से उसके मेथड को फॉलो करें और अपनी डोज और अपना ट्रीटमेंट को कंटिन्यूअसली रखें।
इसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे साइड इफ़ेक्ट हमारे हाथ पैर कांपने लगते हैं या हार्ट रेट इंक्रीज़ हो जाती है, ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है अगर इसको हम ज़्यादा क्वांटिटी में लें। सो दोस्तों, मैं आपसे एक बात यही कहना चाहूँगा, दोबारा एक बात को रिपीट करूँगा, माई पर्पज़ इज़ ओनली टू गिव इंफॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट अ डॉक्टर फॉर एडवाइस। पता है गाइज़, मैं आपको बस जानकारी दे रहा हूँ और ट्रीटमेंट करने के लिए या सलाह लेने के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूरी करें। सो गाइज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड कीप सपोर्टिंग, कीप लाइकिंग, कीप सब्सक्राइबिंग माई चैनल।